आहा आहा मिठू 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 हेलो दोस्तों, ये मेरे वर्ल्ड में बेस्ट तोते हैं। वर्ल्ड में बेस्ट। मैं इनको अपने भाइयों बहनों की तरह संभालती हूँ, इनका ख्याल रखती हूँ अपने भाइयों बहनों की तरह। ये सबसे बहुत अच्छे तोते हैं और मैं इनको बहुत ज़्यादा प्यार करती हूँ। इसका नाम है क्वीन। इस जो रिंग पे बैठा हुआ है, his name is king, his name is राजा and his name is queen। बोलो मिठू मिठू। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक करें, कमेंट करें एंड शेयर करें। थैंक यू। बाय बाय कर दो। बाय बाय। एक मिनट, अभी मत बोलो यार। बाय बाय कर दो। बाय बाय। अगर प्लीज़ शेयर करें अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ शेयर करें। मैं आपसे रिक्वेस्ट करती हूँ, प्लीज़ शेयर करें प्लीज़। ये तोते मेरे लिए मेरी लाइफ है, लाइफ। देयर आर लाइफ फॉर मी। थैंक यू। बाय बाय। अगर आपको इनकी अलग अलग वीडियोस देखनी है तो प्लीज़ कमेंट करें, शेयर करें और लाइक करें। बाय बाय। बाय बाय।